हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो अब्बा जी गाड़ी लेकर गए हुए थे, तो अब्बा जी घर आकर मुझे बता रहे थे कि गड्डी चीका पे मार दी है, तो वेख नु की मसला है। तो मैंने उन्हें कहा कि जब हम हैं तो फिर क्या गम है। तो अब मैं देखता हूँ क्या आवाज़ आई। अब हम देखते हैं क्या मसला है। इसको गाड़ी स्टार्ट करता हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ क्या आवाज़ है, क्या तंग कर रही है इसको। अब गाड़ी स्टार्ट करके देखते हैं क्या मसला है गाड़ी के साथ, क्या आवाज़ कर रही है। मैं आपको अपना मीटर भी चेक करवाता हूँ। अच्छा, तो आवाज़ आप एसी ऑन करके देखते हैं। अभी तो वैसे कोई आवाज़ नहीं आ रही है, एसी ऑन करके देखते हैं। ओके, तो ये मसला है। पिंको ये आवाज़ें कर रही है, तो इसका हल भी देख लेते हैं। इसका हल मैं आपको बताता हूँ कैसे कर सकते हैं। घर बैठे बैठे आप मैकेनिक की कैसे कर सकते हैं। छोटे मोटे मैकेनिक तो आपको मैं बता ही दूंगा। आवाज़ आपको मैं बाहर से भी सुनाता हूँ। आपने कभी इंसानी शक्ल में जानवर देखना हो तो ये देखें, बहुत ही गंदी आवाज़ है गाड़ी की। तो इसका सोल्यूशन भी मैं आपको बताता हूँ, आप कैसे घर बैठे बैठे इसको सॉल्व कर सकते हैं इस आवाज़ को। अच्छा, बोनट खोलते हैं, फिर मैं आपको बताता हूँ क्या करना है। बेसिकली ये जो जनरेटर देख रहे हैं आप, ये जनरेटर जो है ना, इसकी बेल्ट बेसिकली लूज़ हो चुकी है, तो ये उसकी आवाज़ है। तो इसका मैं आपको बताता हूँ क्या करना। अच्छा, ये जनरेटर है, ठीक है। और ये नीचे ये आप देख रहे होंगे, ये जो है इसकी ये जो बटरफ्लाई है, तो ये मैंने नट रिप्लेस करवा के जो है ना, काबला जो था ना वो रिप्लेस करवा के मैंने इसकी बटरफ्लाई लगवाई थी, क्योंकि ये जेन्युइन फिटिंग के अंदर होती है। तो आप इसको बेल्ट टाइट मतलब के ईजिली कर सकते हो। अभी मैं आपको करके दिखाता हूँ किस तरह करनी है। जैसे कि हमें साइम भाई के दांतों की तरह का एक ग्लास मिल गया, अब हम इससे इसकी मदद से हम लोग अपने मंजिल मकसूद तक पहुंचेंगे। तो फाइनली हम बेल्ट टाइट कर चुके हैं, और ये अब हम मेरे हाथों का हाल देख सकते हैं। गंदे तो नहीं, लानत भेज रहा हूँ। गंदे तो नहीं है बिल्कुल भी। बिल्कुल गंदे नहीं है। तेरी शक्ल गंदी है ना बेसिकली, तो मुझे इसलिए नहीं आप नहीं, गंदे नजर आ रहे मेरी हैं। नहीं गंदी। तो अब हम करके गाड़ी स्टार्ट करके एक बार चेक करते हैं। तो ये 1 2 3। अब जैसा कि बेल्ट हम लोग टाइट कर चुके हैं, तो अब देखते हैं मसला हल हुआ है कि नहीं हुआ। अब एसी ऑन करके देखते हैं कि आवाज़ गई है कि नहीं। ये तो 0 मीटर हो गया, 0 मीटर आंडा पीस, कोई आवाज़ नहीं है इसकी। लेकिन इस वीडियो में हम इस वीडियो में करते हैं दी एंड। तो अगली वीडियो में फिर कोई नया डिस्कशन टॉपिक लेके आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और साइम जैसे दोस्तों से बचें। अल्लाह हाफ़िज़।